Good afternoon. So here we are with our next lecture, and that is on the thyroid gland. So as we are moving ahead with endocrinology, we are in a step-by-step process to understand the effects of different glands and their secretions on the normal physiology, which is most crucial to understanding the approach to the working of the wonderful human body. Now, as I come to the thyroid gland, I would explain to you the very many important perspectives of this gland. Actually, it is one of the most important glands of the endocrine system, and the reason being its broad effect and the effect which it produces right from conception in the mother, that is intrauterine life, and till the end of your life. तो जैसा मैंने कहा था, मैं आप लोगों को अपनी बात हिंदी और इंग्लिश दोनों में समझाऊंगी सभी स्टूडेंट्स की वजह से. ये जो थायराइड ग्लैंड है, हमारे गले में प्रेजेंट एक छोटा सा ग्लैंड है, और इस ग्लैंड के बारे में मैं अब आपको पढ़ाऊंगी. और मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि ये ग्लैंड हमारे जन्म से पूर्व से लेकर हमारी मृत्यु तक बहुत महत्वपूर्ण है, और इसी के लिए मैं आपको इसके सारे पर्सपेक्टिव, सारी समझ को आपके सामने रखना चाहूंगी. आशा करती हूँ आपको ये समझ आएगा. जिन स्टूडेंट्स को कोई प्रॉब्लम हो वो चैट बॉक्स में डाल सकते हैं या मुझे पर्सनली भी मैसेज कर सकते हैं. यदि बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स अभी तक के एंडोक्राइन लेक्चर्स को समझना चाहते हैं तो हम एक लाइव सेशन भी कर सकते हैं. ये हमारा एंडोक्राइन सीरीज का थर्ड लेक्चर है, और इस लेक्चर के बाद मेरा फोर्थ लेक्चर भी बहुत जल्दी अपलोड हो जाएगा, जो कि पैराथायरॉयड के बारे में होगा, पैराथायरॉयड ग्लैंड और पैराथॉर्मोन के बारे में. तो शुरुआत करते हैं थायरॉयड ग्लैंड से. आई विल शेयर माई स्क्रीन and I will show you how we go about it. So, as you can see on the screen, the thyroid gland, ये thyroid नाम का एक gland है. इस photograph में ये हरे रंग का दिखाई दे रहा है. ये एक H shape का या butterfly shape का gland है, जो हमारी neck में है और हमारी trachea या श्वास नली जो होती है उसको लगभग ऐसे पकड़ के रखता है. उसके ऊपर एक guard का, shield का काम करता है, जैसे हमारी छाती पे हमें ढाल लगाने. तो इस शब्द का ट्रैकिया का लिटरल मीनिंग भी है शील्ड. और इसका वजन, वेट ऑफ दिस ग्लैंड इज 10 to 25 grams. इट इज बटरफ्लाई शेप्ड, और वी कैन से इट इज अ बायलोब स्ट्रक्चर. दो लोब्स हैं, और ये दो लोब्स के बीच में एक कनेक्टिंग पार्ट है जो कि कहलाता है इसका इस्थमस. और ये बहुत ही वैस्कुलर ग्लैंड है, इसमें बहुत ही अच्छा ब्लड सप्लाई होता है, इसीलिए हम इसको वैस्कुलर कहते हैं. और नर्व सप्लाई को यदि हम देखते हैं तो इसमें सिंपैथेटिक और पैरासिंपैथेटिक दोनों सप्लाईज है, मतलब ऑटोनॉमिक कंट्रोल इसका बहुत स्ट्रॉन्ग है. जैसा कि हम ऑटोनॉमिक कंट्रोल को जानते हैं, वो किसी भी नर्वस कंट्रोल के लिए एक बैलेंसिंग सिस्टम है, जिसमें एक यदि बढ़ाता है तो दूसरा घटाता है. मतलब इसका ब्रॉड पर्पस होता है किसी भी चीज को बैलेंस में या इक्वेट करके या होम्योस्टेसिस में रखना. It is estimated that this gland has some 3 million follicles. Follicles are small structures, small rounded structures which are having an enclosed structure with a wall. The wall has got follicular cells. Between two follicles are the parafollicular cells, follicles ke bahar ke. So, ye jo follicular cells hote hain, inme thyroglobulin naam ka ek protein hota hai. And this protein is very essential for the formation of the thyroid hormones. And the parafollicular cells have got the property of secreting the third hormone of the thyroid, that is the calcitonin. So in total, the thyroid gland secretes 3 hormones. We are going to see how it happens. Now, if we understand the working of the thyroid gland, we realize that it is a gland largely related to the metabolic activities. Now, we just learned that there is a secretory material which is proteinaceous in nature, which is found in the follicular cells of the thyroid. It is called thyroglobulin. This thyroglobulin is protein in nature. It forms the thyroid hormones. Now, which thyroid hormones? The tri and tetra iodinemes, that is tetra thyroid iodine and the tri thyroid iodine. So the T3 and T4, both of these hormones are formed by the thyroglobulin, and this can store the thyroid hormones of about 3 months reservoir.
So if there is an improper uptake of iodine, improper formation of thyroid in the body, thyroid hormones in the body has the ability to manage it for 3 months. So that is so, so important that if a person reports with a short duration variation in the function of the thyroid hormone, we should always remember that our body has an inherent property to manage it for 3 months and we should treat the patient accordingly. Now, fetal thyroid, या जन्म से पूर्व बच्चे में बनने वाला thyroid hormone, और बच्चे में ये thyroid की activity कब शुरू हो जाती है और कौन सी चीजें वो अपनी माँ से ले सकता है, कौन सी चीजें वो अपनी माँ से नहीं ले सकता, उसे खुद ही बनानी होती है। तो जो fetal thyroid है 12th week of gestation में active हो जाता है, मतलब 3 months of pregnancy जब लगभग complete होने को आ जाते हैं तब बच्चे का thyroid gland active हो जाता है और hormones बनाने लगता है। अब नॉर्मल फीटल यानी बच्चे के मस्तिष्क, सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी उसका ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, और उसका स्केलेटल सिस्टम यानी उसकी हड्डियां, उसकी मांसपेशियां, बोन्स एंड मसल्स, फॉर द फॉर्मेशन ऑफ द सेंट्रल नर्वस सिस्टम, फॉर द फॉर्मेशन ऑफ द स्केलेटल सिस्टम, वी नीड टू हैव अ नॉर्मल हेल्दी फीटल थायरॉयड। सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसीलिए माँ के डाइट में आयोडीन की मात्रा पर्याप्त होना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये आयोडीन माँ के रक्त से ही बच्चे को मिलता है, माँ के ब्लड से ही बच्चे को मिलता है, बच्चा अपना खाना नहीं खा रहा है लेकिन सिर्फ आयोडीन मिलता है। सो द फीटस विच इज ग्रोइंग इनसाइड द बॉडी ऑफ द मदर नीड्स टू हैव अ फीटल थायरॉयड gland which is going to be healthy, which is going to be functional from the 12th week of pregnancy, but for this it requires a good supply of iodine from its mother's blood, but the TSH and the thyroxine are to be formed by the fetus on its own। मतलब वो गर्भ में पलता हुआ छोटा सा मांस का एक टुकड़ा जो अभी शरीर की आकार में भी नहीं आया है, उसमें थायराइड की एक्टिविटी शुरू हो जाती है, और न सिर्फ वो शुरू होती है, हॉर्मोन्स का फॉर्मेशन होता है, बायोसिंथेसिस होता है, और वो हॉर्मोन का फॉर्मेशन उसी छोटे से स्ट्रक्चर के लिए पर्याप्त है जिसका कि वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम और स्केलेटल सिस्टम का निर्माण करता है। अब ये बायोसिंथेसिस की प्रोसेस, बायो मतलब लाइफ, सिंथेसिस मतलब बनाना, तो जीवित शरीर में इस थायराइड की एक्टिविटी से कैसे ये थायराइड हॉर्मोन्स बनते हैं, इसको यदि हम समझेंगे तो ये रहस्य हमारे सामने आएगा कि कैसे आयोडीन नाम का एक माइक्रो मिनरल हमारे शरीर की इतनी महत्वपूर्ण, इतनी इंपॉर्टेंट एक्टिविटी को रेगुलेट करता है। तो सबसे पहले हमें भोजन में मिलने वाला आयोडीन सी फूड्स में, जो समुद्र के किनारे रहते हैं उनको ये पर्याप्त मिलता है, परंतु जो लोग पहाड़ों की तराई में रहते हैं, पहाड़ों के निचले हिस्से में रहते हैं, वहां पर ये पर्याप्त मात्रा में नहीं पाया जाता। इसलिए गोइटर नाम की बीमारी जिसमें गले में बहुत बड़ा थायराइड ग्लैंड हो जाता है, ये रोगी हमको तराई वाले हिमालय के इलाकों में ही मिलते हैं। कुछ समय पहले तक तो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश में बहुत मिलते थे, लेकिन अब क्योंकि भारत सरकार ने आयोडीन डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए नमक में आयोडीन का इम्प्रेगनेशन कर दिया है, इस वजह से इसकी कमी नहीं होती, और इसकी कमी नहीं होती है इसी वजह से ये जो थायराइड ग्लैंड की असामान्य क्रिया है या ये अक्रियाशील होता है, क्रियाशील नहीं होता है, वो परिस्थिति हमें कम देखने को मिलती है। तो भोजन से, फूड से मिलने वाला आयोडीन हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में अब्सॉर्ब हो जाता है, एंड ऑल द अब्सॉर्प्शन इन द स्मॉल इंटेस्टाइन इज वाया द ब्लड कैपिलरीज विच सक इन दिस मटीरियल एंड इट रीचेस द ब्लड। ये ब्लड में पहुंच जाता है, ब्लड में पहुंचने के बाद ये पूरी बॉडी में घूमता है, बट वी नो दैट वी हैव स्पेसिफिक रिसेप्टर्स फॉर स्पेसिफिक सब्सटेंसेस, सो इट इज अब्सॉर्ब ओनली एंड ओनली इन द थायराइड ग्लैंड, एंड इन द थायराइड ग्लैंड द प्रोसेस ऑफ अब्सॉर्प्शन ऑफ आयोडीन फ्रॉम ब्लड इज नोन एज आयोडीन ट्रैपिंग, मतलब आयोडीन को पकड़ लेना। और इसको आयोडीन ट्रैपिंग क्यों कहते हैं, क्योंकि यद्यपि थायराइड ग्लैंड के पास इससे अधिक मात्रा में आयोडीन है, फिर भी कम मात्रा में आयोडीन को वो सोख लेता है, और ये एक एक्टिव प्रोसेस है, एक एनर्जी कंज्यूमिंग प्रोसेस है, और जैसे कि हमारी बॉडी के सारी मेम्ब्रेन्स में एक सोडियम पोटेशियम एक्सचेंज पंप ऑपरेट करता है, जो इस तरह के एक्सचेंजेस को फैसिलिटेट करता है, जो एक्सचेंज के मैकेनिज्म के लिए एनर्जी को कंज्यूम करता है, वही पंप यहाँ ऑपरेट करता है, और ब्लड से आए हुए, भोजन से मिले हुए इस आयोडीन को हम सीधे सोख के थायराइड ग्लैंड के फॉलिकल्स में पहुंचा देते हैं।
Now, this iodine gets converted into a negatively charged ion, the iodide, in the presence of an enzyme called thiopeptidase. So it is an important process. And here, the major activity occurs. Synthesis of thyroglobulin protein by the follicular cells. जब ये पर्याप्त मात्रा में iodide follicular cells में होता है, तब ये जो होता है, ये पर्याप्त मात्रा में thyroglobulin नाम के पदार्थ को ये बनाता है, और ये thyroglobulin वो protein है, जो iodine के साथ में जुड़ के thyrosine को monoiodothyrosine और डाई आयोडोटायरोसिन में कन्वर्ट करता है. फिर से बताती हूँ, भोजन से मिलने वाले आयोडीन को जो आयोडाइड के फॉर्म में है हमारी आंत से अब्सॉर्ब कर लिया जाता है, ब्लड के माध्यम से ये थायराइड में पहुंचता है, थायराइड के फॉलिकुलर सेल्स में अब्सॉर्ब होता है, और उसके बाद ये थायराइड के फॉलिकुलर सेल्स थायरोग्लोबुलिन नाम का एक प्रोटीन बनाते हैं. थायरोग्लोबुलिन नाम का प्रोटीन टायरोसिन और आयोडीन को जोड़ देता है, जिससे मोनो आयोडोटायरोसिन और डाई आयोडोटायरोसिन बनते हैं. अब एक मोनोआयोडो और एक डाई आयोडोटायरोसिन जुड़ के ट्राई आयोडोटायरोनिन बनाते हैं, जो कि T3 नाम का थायरोक्सिन हार्मोन है, और दो डाई आयोडोटायरोसिन नाम के मॉलिक्यूल्स जुड़कर टेट्रा आयोडोथायरोनिन बनाते हैं, जो कि T4 नाम का थायरॉयड हार्मोन है. ये दोनों के दोनों ब्लड में रिलीज होते हैं एज पर नीड. सो डिपेंडिंग ऑन दी circulating T3, T4, depending on the stimulus of TSH from the anterior pituitary, which is dependent on the thyroid releasing hormone from the hypothalamus, the T3 and T4 are released into the blood. Nearly 99% of T3 and T4 are bounded by proteins in the form of reservoirs, and only 1% is free or active. इसका मतलब है, जितना भी T3 और T4 हमारे ब्लड में प्रेजेंट है, उसमें से लगभग 99% ब्लड में पाए जाने वाले प्रोटीन्स के साथ कंबाइन होके स्टोरेज के लिए होता है, अधिक मात्रा में पर्याप्त रहता है, लेकिन सिर्फ 1% फ्री है या एक्टिव है. और यहां मैं अपने स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगी दैट व्हेनेवर यू गो फॉर एन इन्वेस्टिगेशन ऑफ द थायराइड हार्मोन्स, अ थायराइड प्रोफाइल, प्लीज मेक श्योर दैट यू गेट द T3 एंड T4 फ्री हार्मोन लेवल एनालाइज्ड, बिकॉज द रिजर्वॉयर और द बाउंडेड फॉर्म इज ऑफ नो यूज. वी वॉन्ट टू नो वॉट इज द एक्टिव T3 एंड T4 हार्मोन इन ब्लड, विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द मेटाबॉलिक एक्टिविटी. और जब जब ये आपका T3 और T4 यूटिलाइज होता जाएगा, इस 99% बफर में से कन्वर्ट होता जाएगा T3 और T4 के फ्री फॉर्म में. सो एक्शन ऑफ दिस T3 एंड T4 इज ऑन ऑल द सेल्स ऑफ आवर बॉडी एंड एट द सेल्युलर लेवल. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. सेल के लेवल पर जो क्रिया करवाता है वो T3 ही होता है, थायरोक्सिन, ट्राई आयोडोथायरोनिन. इसलिए जब आप थायरॉयड की हाइपो कंडीशन में लोग जो दवा खाते हैं वो T3 होती है, T4 नहीं होती. क्यों होती है T3? क्योंकि ये सेल्यूलर लेवल पे एक्टिव फॉर्म है. दिस इज द ट्राई आयोडोथायरोनिन. नाउ द थायरॉयड हार्मोन्स, द T3 एंड T4 आर आयोडीन कंटेनिंग थायरोनिन्स, एंड सो दे आर नोन एज आयोडोथायरोनिन्स. तो इनकी जनरली ये लार्जर हम एक्टिविटी देखें तो ये ब्रेन के ऊपर काम करते हैं, मेंटल अलर्टनेस कॉज करते हैं, शार्पनेस, मेमोरी, लर्निंग, रिफ्लेक्स कंट्रोल सारी एजेस में. तो ये बच्चों में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि लर्निंग एबिलिटीज, मेमोराइजेशन उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और वैसे ये पूरी एज हमारे काम करते हैं. यदि हम देखें तो ये स्टोर्ड ग्लूकोज जो ग्लाइकोजन के फॉर्म में होता है उसका डिसइंटीग्रेशन या ब्रेकडाउन करता है, ग्लाइकोजन का तोड़ता है, अर्थात ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा को बढ़ाता है. It means utilizable glucose is increased. It means energy liberation of cellular level is increased. That is the metabolic rate of the body is increased. Again, it causes lipolysis, breakdown of fat. So if a person has hyperthyroidism, थायराइड की मात्रा हॉर्मोन्स की उसमें अधिक हो जाती है तो वो दुबला हो जाता है. क्यों? क्योंकि जो स्टोर हाउसेज हैं वहां से फैट को तोड़ दिया जाता है और पतला हो जाएगा. यदि हाइपोथायरॉयडिज्म है तो व्यक्ति वजनी हो जाएगा, मोटा हो जाएगा. क्यों? क्योंकि लाइपोलाइसिस की एक्टिविटी रुक गई है और एडिपोज टिश्यू में अधिक मात्रा में फैट जमा होने लगता है. ये एक और काम करता है, नियोग्लूकोजेनेसिस, मतलब ग्लूकोज के सिवाय दूसरे सोर्सेस से भी, जैसे कि प्रोटीन, ये ग्लूकोज बनाता है. तो इसका
It has a very, very strong impact on carbohydrate metabolism. It has a very, very important effect on fat metabolism. Now, other metabolic activities which it performs is, when it increases, the oxygen consumption of our body increases. That means all the aerobic activities of the body increases. So we all know that it is the aerobic activities which enhance or maintain the metabolic cycles of different food substances. Calorigenesis, that is energy production increases, energy storage increases, and the BMR, the basal metabolic rate. The metabolic rate of the body after a reasonable time of consumption of food, which is required for maintaining the basic activities like respiration, functioning of the heart muscles, functioning of the vital organs, this metabolic rate increases. So thyroid has got a very, very important impact on the metabolic systems, the breakdown mechanisms, the utilization of energy, the cellular metabolic activity, and also the storage of energy. This is very important. In females, it has important function of development of the ovarian follicles. So females who have thyroid imbalances often lead to PCOS, that is polycystic ovarian syndrome. That is improper maturation of the ovulation, of the ova, improper formation of the follicle, improper ovulation. So thyroid activity is very essential in both the sexes. In males, it causes spermatogenesis. Matlab, jo male reproductive cell has sperm, uska formation. Female mein follicle ka growth, development, usme se ova ka release hona. Aur yadi female pregnant hai, to us pregnancy ka normal progress ho. Iske liye bhi thyroid ki normal activity bahut zaruri hai. Now let us come to the thyronine, the T3. In particular, if we look at its effects, it has got largely effect on all the physiological activities because it affects cellular metabolic process, and cellular metabolic process leads to all the physiological processes in the body. Growth or development, growth matlab padhna, aakar mein padhna, or maturation ya development ka matlab hota hai vikas. तो थायराइड का T3 हार्मोन इन दोनों में मदद करता है और पेरिनेटल मतलब बच्चे के जन्म के थोड़े समय पहले यदि इसकी कमी हो जाती है तो उसके मस्तिष्क का विकास सही नहीं होता. यदि जन्म के बाद साल दो साल तक इस T3 हार्मोन की कमी होती है तो बच्चे के शरीर की हड्डियां मांसपेशियां बोन्स एंड मसल्स डू नॉट डिवेलप प्रॉपरली. सो T3 इज एसेंशियल फॉर CNS एंड स्केलेटल ग्रोथ. We saw for the metabolic activities, and in the process of metabolic activities, the body temperature is regulated. The heart rate is regulated. Now, T4 has got, besides all other functions, control the development and maturation. So T3 is more responsible for growth. T4 is more responsible for maturation. Excess thyroxine results in rapid development. Yadi thyroxine ki matra, thyroid ke hormones ki matra, बढ़ते बच्चों में आवश्यकता से अधिक हो जाती है तो वो रैपिड डेवलपमेंट करवा देता है. अर्ली प्रिकॉशियस हो जाती है सारी चीजें, डेवलपमेंट प्रिकॉशियस हो जाते हैं. लड़कियों में प्यूबर्टी जल्दी आ जाती है, बॉयज में ऑसिफिकेशन, बॉयज और गर्ल्स दोनों में ऑसिफिकेशन बोन का अर्ली हो जाता है और शरीर गर्थ वाइज चौड़ाई में बढ़ता है. हालांकि इन चीजों पर दूसरे हॉर्मोन्स का भी इम्पैक्ट है, पर थायरॉयड के हॉर्मोन्स भी इसको प्रभावित करते हैं. और यदि थायरॉक्सिन की कमी हो जाती है, लार्जली थायरॉक्सिन T3 की कमी हो जाती है, तो डेवलपमेंट धीरे हो जाता है. बच्चे का मानसिक स्तर, ब्रेन फॉर एज कम होता है, डेवलपमेंट स्लो डाउन हो जाता है. अब हम आते हैं तीसरे हार्मोन पे जो हमने देखा था पैराफॉरिकुलर सेल्स बना रहे थे, और वो हार्मोन है कैल्सिटोनिन. ये जो कैल्सिटोनिन हार्मोन है, इसका मुख्य काम या मेजर एक्शन कैल्शियम के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है. तो ये हमारी बोन्स में कैल्शियम के डिपोजिशन को बढ़ाता है, मतलब हमारी हड्डियों को मजबूत करता है. एंड वी ऑल नो दैट बोन्स आर अ मेजर रिजर्वॉयर फॉर कैल्शियम, एंड कैल्शियम इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द मस्कुलर एक्टिविटी एंड ब्लड कोएगुलेशन. तो हमारी हड्डियों में बहुत अधिक मात्रा में कैल्शियम को हम स्टोर करके रखते हैं ताकि हमारी बॉडी की कुछ वाइटल प्रोसेसेस जैसे न्यूरोमस्कुलर एक्टिविटी, जैसे कोएगुलेशन साइकिल्स, ये कैल्शियम पे आश्रित होती हैं. तो किसी भी परिस्थिति में कैल्शियम की शरीर में कमी ना हो और ये एक्टिविटीज अफेक्ट ना हो, इसके लिए हम बॉडी में बहुत सारा कैल्शियम स्टोर करके रखते हैं.
तो ये कैल्शियम हड्डियों में स्टोर करने में और ब्लड में इसकी मात्रा को कम करने में मदद करता है, कैल्सिट्रोलिन नाम का हार्मोन जो अगेन थायराइड से बनता है। ये पैराथायराइड के इफेक्ट से बिल्कुल उल्टा होता है, जो कि हड्डियों से झाड़ के और ब्लड में कैल्शियम की मात्रा को बढ़ाता है। तो ये कैल्सिट्रोलिन भी हार्मोन हमारे लिए बहुत आवश्यक है। आवश्यक इस तरह से है कि हमारी हड्डियों को मजबूत करता है और उसके रिजर्वॉयर को कैल्शियम को मेंटेन करता है। अब ये कहा गया है वैज्ञानिकों के द्वारा कि थायराइड एक ऐसा ग्लैंड नहीं है जिसके हटने से या जिसकी सही फंक्शनिंग ना होने से हम मृत्यु को प्राप्त कर जाएंगे, क्योंकि उससे ज्यादातर किए जाने वाले कार्यों को हमारे शरीर के दूसरे ग्लैंड्स भी टेक ओवर कर लेते हैं। लेकिन ये बहुत आवश्यक है बड़ों में शरीर के तापमान को बढ़ाने को नियंत्रित रखने में, ठंड से हमको बचाने में और हमारे मानसिक और शारीरिक क्रिया को सामान्य रूप से चलाने में, और बच्चों में मस्तिष्क के विकास में और शरीर की बनावट में। अब हम अगर देखें कि इस हार्मोन का रेगुलेशन कैसे होता है, इसके सिक्रीशन को कौन देखता है या इसके सिक्रीशन को सामान्य रूप से हम कैसे नियंत्रित करते हैं, तो ये जो थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, हम सब जानते हैं, हमने एंटीरियर पिट्यूटरी में पढ़ा, ये हमारे मस्तिष्क के पिट्यूटरी ग्लैंड के अगले हिस्से जो कि एंटीरियर है, जो कि ग्लैंडुलर पार्ट है, उससे बनता है। और जैसे इसका नाम बताता है, इट इज अ स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये थायराइड ग्लैंड के हार्मोन्स के सिक्रीशन को बढ़ाता है। So there is an HPT axis, the hypothalamus pituitary thyroid axis. Hypothalamus is a higher center of the brain, pituitary is a lower center of the brain, and thyroid is a gland present in the neck. So the hypothalamus has got TRH, thyroid regulating hormone. So TRH will be stimulated or secreted when the hypothalamus receives inputs from all over the exterior and interior of the body that yes, now you have to perform the function of secretion, so that the pituitary is stimulated to secrete the TSH, which in result sends the TSH to the blood. From the blood, the TSH is sensed by the receptors in the thyroid, and the T3 and T4 are increased. Now the own quantity, the quantity of thyroid, T3 and T4 in the blood, will affect its secretion via the hypothalamus pituitary thyroid axis. Kaise? यदि T3 और T4 की सर्कुलेटिंग ब्लड में मात्रा कम है तो ये ब्लड बह के जाएगा हाइपोथैलेमस के पास, हाइपोथैलेमस रीड करेगा कि अरे इसकी तो मात्रा कम है, मुझे बढ़ानी चाहिए, तो स्टिमुलेशन हो जाएगा। मतलब जब T3 T4 ब्लड में कम थे तो उसने सिक्रीशन को बढ़ाया, और जब ब्लड में T3 T4 ज्यादा थे तो उसने सिक्रीशन को घटाया। तो इस तरह का मैकेनिज्म कहलाता है नेगेटिव फीडबैक कंट्रोल, खुद की मात्रा रक्त में जैसी है उससे विपरीत प्रभाव डाल। अब मैं आपको शॉर्ट में कम में डिजीजेस के बारे में बताती हूं। गोइटर इज एनलार्जमेंट ऑफ द थायराइड ग्लैंड, इट इज क्लियरली विजिबल फ्रॉम आउटसाइड, द पर्सन कैन क्लियरली सी इट इन द मिरर। ऑन डेग्लुटेशन या थूक निगलने पर वी कैन इजिली सी द ग्लैंड मूविंग इन अ वर्टिकल प्लेन, इट इज अ वेरी क्लियरली डिपिक्टेबल क्लिनिकल कंडीशन। इफ देयर इज एक्सेसिव सिक्रीशन ऑफ थायराइड हॉर्मोन्स, द गोइटर इज कॉल्ड टॉक्सिक गोइटर। If there is normal or less than normal of secretion of thyroid hormones, but still there is enlargement of the thyroid gland, then it is known as the non-toxic goiter. So toxic because here thyroid glands are also large in amount, and so they will produce toxicity in the body. That is effects on the other systems of the body, effects reaching every cell of the body. So what is goiter? It is an enlargement of the thyroid gland. It can be due to different presentations and different reasons. Largely या ज्यादातर ये आयोडीन की मात्रा में कमी होने पर होते हैं। यदि हमारे भोजन में पर्याप्त मात्रा ना हो, पर अब वो समस्या नहीं है क्योंकि हम सारे देश में सिर्फ और सिर्फ आयोडाइज नमक ही खाते हैं, जिसके अंदर इतना आयोडीन होता है कि हम उसको महीनों के लिए अपने गले में स्टोर करके रख सकते हैं। गोइटर होने पर ज्यादातर गले में सूजन होती है, ब्रीदिंग डिफिकल्टीज, क्योंकि एक स्ट्रक्चर है, इट इज प्रेसिंग, वी सॉ इट इज ऑन द ट्रैकिया, ट्रैकिया इज द विंड पाइप और द पाइप विच टेक्स द एयर इनसाइड आवर लंग्स, सो व्हेन इट इज प्रेस्ड देयर इज ब्रीदिंग डिफिकल्टी, देयर इज कफ एंड दिस इज अ स्लाइटली कफ विद अ थ्रस्ट विच कम्स ड्यू टू द प्रेसिंग ऑफ द ट्रैकिया। देयर इज ऑल्सो होर्सनेस इफ द लैरिंग्स या वॉइस बॉक्स जो है
वो भी दबता है तो हमारी आवाज में परिवर्तन आता है, उसे होर्सनेस कहते हैं। हमें निगलने में तकलीफ होती है क्योंकि फूड पाइप इसोफेगस भी दबता है, और यदि हमें इसको स्टडी करना होता है थायराइड ग्लैंड के एनलार्जमेंट में, ये टोटली पूरा ग्लैंड एनलार्ज्ड है, कोई नोड्यूलर एनलार्जमेंट है जिसे नोड्यूलर गोइटर कहते हैं, एनलार्जमेंट किस तरह का है, इज इट अ बेनाइन एनलार्जमेंट और डज इट लुक मेलिग्नेंट, उसका ब्लड सप्लाई कैसा है आदि आदि, तो वी हैव टू परफॉर्म एन अल्ट्रासोनोग्राफी or a radio iodine tracer test in which we inject it. So these are the methods to study the enlarged gland. Now, if we look at the very common condition of hypothyroidism, which is seen in all the ages, very commonly seen in females, weight badhta hai, aalas aata hai, susti aati hai, baal jhadte hai, constipation ho jata hai, person sluggish rehta hai, kaam karne ki ichha nahi hoti hai. ये हाइपोथायरॉयडिज्म की कंडीशन है। इसका यदि आप ब्लड का इन्वेस्टिगेशन देखेंगे तो टीएसएच हाई होगा और T3 T4 या तो नॉर्मल होंगे या नॉर्मल से कम होंगे। इसका मतलब ये है कि सामान्य T3 T4 को मेंटेन करने के लिए TSH को बहुत अधिक मात्रा में सिक्रीट होना पड़ रहा है, मतलब सामान्य TSH इसको रेगुलेट नहीं कर पा रहा है, यानी हाइपोथायरॉयडिज्म। चेहरा सूज जाता है, फूलता है, आंखों के आसपास हल्की सूजन दिखाई देती है, स्किन थोड़ी ड्राई और मोटी हो जाती है और स्किन पे एक डार्क कलर का पिगमेंटेशन होता है। अपने हाथों के अंदर वाले हिस्से पे, फोरहेड पे कई लोगों में दिखा होगा, थोड़ी रफ और ड्राई अनहेल्दी सी स्किन होती है। इसका ट्रीटमेंट करना जरूरी है, पर्टिकुलरली इन द फीमेल्स, बिकॉज इट हैज अ डायरेक्ट इफेक्ट ऑन देयर ओव्यूलेटरी साइकिल, ऑन देयर प्रेगनेंसी, ऑन देयर कंटिन्यूएशन ऑफ प्रेगनेंसी, एंड सो इट हैज टू बी ट्रीटेड। हाइपरथायरॉयडिज्म जिसे ग्रेव्स डिजीज कहते हैं, वो कम देखने को मिलती है। इसकी जब आप ब्लड इन्वेस्टिगेशन देखेंगे तो इसमें व्यक्ति को जो टीएसएच है वो कम होगा और T3 T4 अधिक होंगे या सामान्य होंगे। तो इसका मतलब ये है दैट अ लिटिल अमाउंट ऑफ टीएसएच इज ब्रिंग एबल टू ब्रिंग नॉर्मल T3 एंड T4 सिक्रीशन। सो इफ द टीएसएच विल कम टू नॉर्मल देन दे विल बी एनॉर्मसली इंक्रीज्ड। सो दिस इज हाइपरथायरॉयडिज्म और ग्रेव्स डिजीज। There is a moderate enlargement of the gland. The person becomes lean and thin, hyperactive. The person gets heat flushes and again wants to move all the time. The eyes come out protruded. The lids get retracted. जो आंखों की पलकें हैं वो थोड़ी सी अंदर की तरफ हो जाती हैं और जो पुतली है वो बहुत बड़ी दिखाई देती है। So exothalmos, goiter, which is smaller in size, all these are the effects of hyperthyroidism. Hyper में क्यों secretion इसको कैसे regulate करते हैं? Hyper में उल्टी activity करते हैं, मतलब जो hypothyroidism में thyroxine hormone देते हैं ताकि वो सीधे cellular level पे जाके काम करें, hyperthyroidism में suppression करते हैं hormones का, और suppression करने के बाद में उसको normal thyroid range में लेके आते हैं। So this is the impact of the different hormones of the thyroid. Calcitonin के बारे में मैंने आपको बहुत ज़्यादा नहीं बताया, but I would like to tell you that when we study parathyroid hormone, I will tell you little about it. And calcitonin, parathyroid hormone, vitamin D, calcium and phosphorus metabolism, five of these are totally interlinked and totally interrelated. So I am hoping that what I have taught you about this topic is clear to you. You will go through it again and again. You will take effective notes. You will go through all the three lectures of the thyroid, of the endocrine gland. And whatever queries you have to come up with them. Thank you so much for your patient hearing. Thank you.